दोस्तों जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक प्लेट है और इस प्लेट में कुछ घरेलू सामग्री हैं जिनका उपयोग करके मैं आपको आज इस वीडियो में एक ऐसा चमत्कारिक नुस्खा बनाना बताऊंगी जिससे आपकी पुरानी से पुरानी खांसी और जुकाम दोनों ही बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। दोस्तों ये नुस्खा बहुत अधिक लाभकारी है। इस नुस्खे को बहुत से लोगों ने आजमाया है जिन्हें बहुत अधिक फ़ायदा देखने को मिला और उन्होंने अपने फ़ायदे वीडियो के ज़रिए बताए। उनकी वीडियो को मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगी। तो दोस्तों जान लेते हैं कि इस नुस्खे को बनाने के लिए कितनी सामग्री चाहिए और कैसे इसका उपयोग करना है। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए आप थोड़ा सा अदरक लें, गुड़ लें, अजवाइन लें और थोड़ी सी काली मिर्च ले लें। इसके साथ साथ कुछ पत्ते तुलसी के भी ले लें। इसके बाद इन सब को लेने के बाद 1 कप पानी लें। 1 कप पानी में इन सबको उबाल लें। जब ये उबलने लगे तो इसकी भाप होगी, उस भाप को लें। इस भाप को लेने से आपके जुकाम में काफ़ी अधिक फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। इसके बाद जब पानी 1/4 रह जाए तो इस पानी को दिन में 2 बार पिएं। इस पानी को पीने से आपको खांसी और जुकाम दोनों में ही बहुत जल्द फ़ायदा होगा। दोस्तों यह नुस्खा सच में बहुत अधिक लाभकारी है, आप इसका उपयोग ज़रूर करें। तो दोस्तों अब जान लेते हैं कि इस नुस्खे के ज़रिए किन किन लोगों को कितना फ़ायदा हुआ। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं उनकी वीडियो। कल भी बात हुई थी आपसे शायद? हाँ जी, कल भी बात हुई थी भैया। कल किस सिलसिले में बात हुई थी? कल वो जुकाम और खांसी के लिए आपने काढ़ा बताया था एक। अब कैसा है? अब तो ठीक है भैया, बेटर है अब काफी। क्या क्या बनाया था, कैसे बनाया था? अदरक लिया था, वो ली थी अजवाइन, गुड़ और काली मिर्च और तुलसी के पत्ते। इनको अच्छे से पहले गैस पे करके उसकी भाप ली थी। फिर जब वो पूरा पानी सूख के थोड़ा सा रह गया था फिर उसको लिया था। कितनी बार लेना पड़ा आपको? 2-3 बार लिया था भैया मैंने। नमस्ते भैया जी, वंदे मातरम। आज मैं अपना एक एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। मेरा एक बेटा है 9 साल का, उसे अभी कुछ दिन पहले बहुत ज़्यादा खांसी हो गई थी, इतनी कि वो नॉन स्टॉप खांसने में ही लगा हुआ था और मुझे उसे देख करके बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। तो मैंने आपसे पूछा था कि आप कुछ खांसी के बारे में उसके बताएं, तो आपने मुझे बताया कि थोड़ा सा गुड़, अदरक, अजवाइन, हल्दी एंड सरसों का तेल जो 4-5 बूंद लेना है और इन सब चीज़ों को भी थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेना है। तो ये बच्चे को मैंने चूसने के लिए दिया दिन में 3-4 बार। तो इसी को चूसने से ही 1-2 दिन में ही मेरे बच्चे की खांसी बिल्कुल ठीक हो गई और अब उसे बिल्कुल खांसी नहीं है। तो थैंक यू भैया जी, आपने मुझे इतना अच्छा ये नुस्खा बताया खांसी के लिए। तो थैंक यू सो मच और वंदे मातरम भैया जी, धन्यवाद।